Now we're gonna have some prasad. Anyway, बताओ फिर कौन फेल होगा तुम में से पहले 75 हार्ड? हाँ जी, ਆਪਾਂ सोचे कल तो ਆਪਾਂ 75 हार्ड कर रहे हैं। इस तो रास्ता छोड़ के इत्थों और सुनहरी मस्जिद में चढ़ाया पाकिस्तान में। हाँ। और उसमें से 4 लाख डाले थे, फिर 16 लाख की और करी थी, तो इट्स 74 टोटल। आखिरी दिन क्या प्लान है? छुट्टी। और साल का पहला दिन क्या प्लान है? काम करेंगे, हेल्थ पे ध्यान देंगे। भाई साहब नमस्कार। Like I went to a bookshop and I was going to pick it up and then Mani's like, I already have it, I'll give it to you. She never got it. Palace of Illusions. But ये Last Queen भी अच्छी है बहुत। Once I'm done with it, take it. I've actually been enjoying the Last Queen so much. Last night I read and read and I was like 70 pages in. Now I'll continue reading that and that's the plan. When I get bored, I'll go hit the gym. That's basically what's happening today. It's a really gloomy day outside, so love to spend it in. Very thankful I get to spend it indoors. Oh, I'm like 100 pages in. Didn't realize, but quite a gripping read, man. I'd recommend it. Now we're gonna have some prasad, very kindly given by my, we call her mummy as well. And then, yeah, time for the gym. Kal ki video mein, by the way, it's gone live that you are doing 75 hard. तो तूने भी ज्वाइन करना है इसको? Yeah, we have been planning for But some months. But how will Vani go without alcohol for 75 days? वो वानी को Go देख। without alcohol. I've been no comments. कहने वाली थी I'm not had alcohol, then she like maybe I have had alcohol. No. चंडीगढ़ में I'll पी? say off camera. प्राइवेट में? Obviously. या शासे के साथ? नहीं, वो पढ़ते हाँ ठीक है। Anyway, बताओ फिर कौन फेल होगा तुम में से पहले 75 हार्ड? I never fail. And if we don't fail, then तो तुम्हें बहुत अच्छा गिफ्ट मिलेगा दोनों को। I want to trust you, but नहीं, गिफ्ट मैं दे देता हूँ। आई नेवर, उसमें नहीं, वो मैं दे देता हूँ। वो तो तुम नहीं भी मांगो तो भी दे देता है। बताओ पापा। अंकल के उस दिन कुछ और थॉट्स थे कि 75 को हार्ड करो, but another version. नहीं, ये दोनों अगर 75 हार्ड करेंगे तो मैं 5-5 हजार का गिफ्ट दूंगा इनको। बस पापा, ये मोटिवेशन नहीं है। 5000 की दारू वो पी के आई है चंडीगढ़ में। वो यार गिफ्ट तो गिफ्ट होता है, चाहे 500 का हो चाहे 5000 का हो। ओके, आई एग्री। चलो वहां से 5 मिलेंगे, मेरे से 10 मिलेंगे। बट ये नहीं कि काम छोड़ के मुझे वॉक पे जाना है क्योंकि 75 हार्ड चल रहा है। काम भी पूरा करना है और 75 तो ऑप्शन ही है काम छोड़ने। कोई जैसे ही कल रात को 8 बजे चला गया जिम करने, तो आदमी कहता छोड़ना यार, आज क्या करना, अब कल करूंगा। तो ये बड़ी अपने अंदर जिम के लिए तो आई कैन Will power एक्सरसाइज लाना आउटसाइड पड़ेगा। आल्सो ना। अच्छा, सिंगापुर कब हो रहा है? 75 डेज तुम्हारे खत्म कब हो रहे हैं? मैं देख रही हूँ ना अभी, गूगल से पूछ। वही कर रही हूँ। वी लीव मार्च 17th। हाँ जी सर, हाँ मुझे स्क्रीनशॉट देख दिया मैंने। हाँ, कब खत्म हो रहा है? 75 days is March 16th. I'll not finish it and I'll go for This is insane. Divine timing. ये बहुत क्रेजी है। 17 को हमारी फ्लाइट है और 16 को खत्म हो रहा है 75 हार्ड। 2 को शुरू करके, नहीं, 1 को शुरू करके। एक को शुरू करोगे तो मार्च कल शुरू करो, फिर क्या जरूर थोड़ी पीनी है। एक को शुरू करेंगे एंड मार्च 16 को एंड होगा बिकॉज़ इट्स नॉट अ लीप ईयर। इट्स नॉट अ लीप ईयर। इट्स नॉट अ लीप ईयर। तो ठीक है, तो 1 को शुरू करके एंड 16 को खत्म। 17 की फ्लाइट है। हाँ, और हम 18 सुबह पहुंचते हैं, तो फ्लाइट में यू कैन ड्रिंक। फ्लाइट में यू कैन ड्रिंक हाँ, and you're also done like in the sense no workouts getting like you have to you don't have to manage your workouts and everything on travel. ये तो डिवाइन टाइमिंग है भाई, ये बहुत क्रेजी टाइमिंग है। And I'll be like fittest when I'm going for my trip. डन है, लेट्स गो। करना है बेटे? वो सोच रही है। हाँ, मैं तो कर ही रही हूँ। देखो जी साडा ग्रीन फ्लैग। शितानिया तू कितना सुंदर है, सुंदर मुंदर है। 75 हार्ड है। ठीक है, मैं भी कर रहा हूँ। ये है तुम्हारी, कुछ भी है आपके, बहुत अच्छा है। तरक्की आपके। हाँ जी, ਆਪਾਂ ਸੋਚਿਆ ਕੱਲ ਤੋਂ ਆਪਾਂ 75 ਹਾਰਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਮਾਰਚ 16th ਇਟਸ ਗੋਣਾ ਐਂਡ ਐਂਡ 17th ਵੀ ਫਲਾਈ ਟੂ ਸਿੰਗਾਪੁਰ, ਉੱਥੇ ਆਪਾਂ ਚਿਲ ਕਰਾਂਗੇ।
नहीं मम्मी और लगे और लगे से। और ये द बाथरूम हो गया। आई अग्री कि हम वॉकेबल बालकनी नहीं बना रहे, बट अगर हम कवर करने में सोच रही थी कि प्रॉपर पूरी कवर कर देते, लाइक प्रॉपर वॉकेबल बना देते, क्योंकि सफाई में बहुत आसानी होती है, नहीं तो कचरा मच जाता है। बेटे नहीं लगता उधर कोई कचरा मचा हुआ देखो था। जो नीचे आपने 2 कमरे देखे वो जुड़ वो चुके हैं। नीचे ही समझ आ सकता था, मैं तुम्हें क्या दिया। ये पिलर जो है इसके बीच में चला जाएगा। ये पूरी अलमीरा है इसकी, ये पिलर और इस पिलर के बीच में। हाँ ये पूरी वॉक इन है। ये पूरी वॉकिन है। हुन इस तो रास्ता छोड़ के इथों ये लगे उत्थे तक पूरा पार्क, यहाँ तक पूरा पार्क, और इधर सिटिंग बनावे जो मर्जी बनावे। सो बेसिकली मैं क्या सोच रहा हूँ, ये जो पिलर्स है ना, ये बीच पिलर में हल्का सा पार्टीशन डाले, मूवेबल, वहाँ मेरी पूरी स्टडी हो, एंड ये पूरा बेडरूम, बिकॉज ना मुझे बेडरूम में टीवी चाहिए ना कुछ, आई जस्ट नीड अ बेड टू स्लीप ऑन। ठीक है भिजवाती हूँ। Last day of the year, booming. जिस इंसान ने गोल्डन टेम्पल पे गोल्ड चढ़वाया और वो ही गोल्ड एक हिंदू टेम्पल में भी दिया, जिसने किसी रिलीजन में भेदभाव नहीं किया। नहीं, उसने तीसरी चीज भी तो दी। हाँ, एक और टेम्पल में दिया था। सो वुड यू कॉल दैट मैन अ ट्रू सरदार और नॉट? मंदिर में नहीं चढ़ाया उसने, हाँ, मॉस्क में, गोल्डन टेम्पल में चढ़ाया और सुनहरी मस्जिद में चढ़ाया पाकिस्तान में। हाँ और कोहिनूर उसने कहा था कि जगन्नाथ को देना, हाँ हाँ हाँ। वो उसके घर वालों ने नहीं दिया था। तो बताओ, इज दैट अ ट्रू सरदार और नॉट? Yeah. हाँ, बट ही ड्रैंक What you drink doesn't matter. and he hunted That's okay. and he ate meat. Then Your actions define the person you are. this is how it's looking and going, beautiful. बीबी भी enjoy कर रही है। खा ले भाई, खा ले। पापा ये थोड़ा सा नजर मत लगाओ मुझे। बल्क चल रहा है। Which all celebs have you met, Vani? अनन्या पांडे, तारा सितारिया, टाइगर श्रॉफ, प्रिंस चार्ल्स, कमिला एंड आलिया भट्ट Oh, that's an impressive roster. Yeah. and सिद्धार्थ and वरुण। Yeah, but oh, they must have shot that movie. they Student had, of the year. Student of the year. हाँ तभी and I met Govind Kaushal abhi in Chandigarh Yeah. and then I met you. Meet you every day. Govind Kaushal, I like him. He's a good creator. Funny है बहुत दोनों भाई. Plus they are very rooted and grounded. At the top of my I've only seen mind, one reel of theirs, the Voldemort one. वो भी बहुत crazy मैंने होती है. especially उसे लगा I love you Harry Potter. Next वाली please जल्दी because that's something I watch again and again and I'm just laughing and And I think that his Voldemort that time we were talking about Stand-up. theatre, na? हाँ It was for theatre they did it, I think. तो जब मैं ओडी से अभी सेविंग में ट्रांसफर कर रहा हूँ, फिर सेविंग से आपके ओडी में ट्रांसफर करूंगा वापस ना। हाँ उसके लिए भी एक चीज चाहिए सेविंग। हाँ, वो भी दे देता हूँ. बट आपने मेरी ये ओडी बंद करानी है इस वाले अकाउंट का, इस OD? एफडी का लियन आपने हटवाना है. बेसिकली क्या होगा कि जो आपकी ओडी अभी जितने की 84 की आपकी ओडी है, तो 84 की जो ओडी है वो कम होगी। 84 की नहीं, 74 की है. 84 की सर, 74, 62 की इनिशियली थी और उसमें से 4 लाख डाले थे, फिर 16 लाख की और करी थी, तो इट्स 74 टोटल. ये आप चेक करो. हाँ मेरे हिसाब से तो 84 है, मैं एक बार कंफर्म करवा लेता हूँ। चलिए जिम, we'll do a quick light workout. Vani's also made an Instagram profile. She wants to get a bit into content creation. ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ tag ਕਰ ਦਾਂਗੇ future videos ਵਿੱਚ. I to support everyone to start content. कुर्सी पड़ी है बीच रास्ते में, that's so scary. Anyway, ठीक है. And कल से 75 hard. It's gonna be a good way to start the year. चलना है?
चलो कितनी देर में निकलना है? 15 मिनट नहा लो. हाँ ठीक है, तू नहा ले. I'll get my credit card out. I'm not gonna eat momos and all. Tomorrow onwards. Tomorrow onwards. हाँ. तो आज खा के आते हैं. एक फोटो भी खींचनी होती है अपनी डेली. 4 दिन नहीं, 0 अल्कोहल 75 डे. कह रहा हूँ ना, वही है बस. Yeah, let's go tomorrow morning to the Gurdwara, na? I love you, John. I love you so much. Happy New Year, fam. Happy New Year. कल से हम 75 आर्ट कर रहे हैं, इसलिए हम अब मोमो खाने जा रहे हैं. बहुत जरूरी है. बिकॉज अब 75 डेज खाएंगे नहीं, और अब फिर सीधा सिंगापुर में मोमो खाएंगे. That'll be nice. मेरा कुछ भरोसा नहीं, अगर मैं सुबह मांग रही हूँ 17 की सुबह. नहीं, 17 में दिल्ली में भी कहीं खा सकते हैं. हाँ, दिल्ली में भी खाएंगे. 17 तो विल गो ऑल आउट, जैसे एडिक्ट्स होते हैं ना. बस 16 तक विल बी डिसिप्लिन. आई थिंक वो नहीं होता कभी भी. नहीं होता, हमारा तो नहीं होता. नहीं होता. हमें भी कुछ अपना चेंज करना चाहिए. चटनी कहाँ डालूं? Bro, looks yum. नहीं मम्मी. Okay, G, tomorrow we meet. First day of the year. First vlog of 75 Hard. Quite a momentous occasion. See you tomorrow. Until then, take care and love your family and have faith in the divine. Dekho Ji. Allergy. Sushi. Nice.